हफ दोस्तों, टंगनाथ चढ़ाई ने सच में थका दिया। लेकिन जो सुकून मिलता है वो सिर्फ यहाँ के मंदिर और हवा में है। नीचे जा रहा हूं और भाई लोग, लग्जरी छोड़ो, आज का सफर होगा एक लोकल बस के साथ। देखिए, ये है उत्तराखंड की असली वीआईपी राइड। पर लोग प्योर दिल के। पहाड़ों के रोड जहां हर मोड़ एक नई कहानी बताता है। अभी अभी सारी पहुंचा हूं। थोड़ा शांत है ये गांव, पर कुछ तो अलग है। लेकिन कुछ यादें होती हैं जो बस दिमाग में नहीं, दिल में रहती हैं। ये फोटो मेरी और उसकी, उस छोटी दोस्त की जो अब सिर्फ एक तस्वीर में बची है। सोचा था आज का व्लॉग टंगनाथ से खत्म होगा, लेकिन जिंदगी ने मुझे सारी ले आया। कभी कभी हम व्लॉग बनाने निकलते हैं, पर कहानियां खुद ढूंढने चली आती हैं। आज का सफर कल से ज्यादा यादगार था। दोस्तों, लगता है कुछ होने वाला है। अगला व्लॉग कुछ अलग होगा।